हेलो, मेरा नाम हर्षद चौहान है। और मेरे को 3 साल पहले कोरोना के काल में ऐसा कानों में आवाज़ आने का प्रॉब्लम हो गया था। तो मैंने बहुत सारे ईएनटी डॉक्टर को दिखाया और बहुत सारे मेडिसिन्स लिया, खाया, लेकिन कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा था। तो मैं बहुत हैरान हो गया था और मेरे को ऐसा था कि इसका सॉल्यूशन तो मेडिकल में होगा ही। तो मैंने ईएनटी डॉक्टर को पे और बाकी सब होम्योपैथी, एलोपैथी सब तरह की दवाइयाँ खाई, लेकिन कुछ फ़र्क नहीं पड़ा। तो फिर मैंने ऐसे बहुत हैरान तो हो गया था, लेकिन मैं सोच रहा था कि कुछ सॉल्यूशन मिल जाए। बाद यूट्यूब पे मेरे को ये डॉक्टर स्पेक्ट्रा का मिला। तो मेरे को पहली बार तो मेरे को ट्रस्ट नहीं लगा कि ये ऐसा कुछ सॉल्यूशन है, ऐसा कोई डिवाइस है जो न्यूरोमोड्यूलेशन बेस पे काम करती है। तो फिर मैंने कांटेक्ट किया और मेरा ऑनलाइन टेस्ट लिया। उसके बाद मुझे सजेस्ट किया कि ये डिवाइस लो आप, तो आपको आराम मिल जाएगा, आपका टिनाइटिस का जो बीमारी वो क्योर हो जाएगा अच्छी तरह से। फिर मैंने ऐसे कुरियर पे पेमेंट किया और कुरियर पे 3 दिन में डिवाइस मिल गया और मैंने थेरापी लेना स्टार्ट किया। तो 4-5 महीने तो कुछ ऐसा लगा नहीं कि कुछ हो रहा है, लेकिन नहीं, 6 महीने के बाद ऐसा लगा कि नहीं, मेरा क्या है कि प्रॉब्लम जो धीरे धीरे क्योर होने लगता है। फिर क्या है, मेरा कंसंट्रेशन भी अच्छी तरह रहने लगा, मेरा जो सिर दर्द था वो कम हो गया और धीरे धीरे जो आवाज़ थी कानों में वो भी बहुत क्या है, फ़र्क पड़ गया, स्लो हो गया आवाज़। और अभी मैं अच्छी तरह से कंसंट्रेट कर रहा हूँ, फोकस कर रहा हूँ और काम भी कर रहा हूँ, जॉब भी जा रहा हूँ। तो बहुत बढ़िया ही डिवाइस है ये, डॉक्टर स्पेक्ट्रा का डिवाइस है। और जिसको भी ऐसे प्रॉब्लम हो टिनाइटिस का, और अगर मेडिकल में इसका इलाज करते हो लेकिन नहीं होता है, तो इसका एक अवश्य ट्राई करें कि बहुत बढ़िया डिवाइस है, टिनाइटिस रिलीफ डिवाइस है। तो मेरे को इससे ही फ़र्क पड़ा है और बहुत अच्छी तरह से सपोर्ट करती है डॉक्टर स्पेक्ट्रा की टीम। अपना हर वीक में एक बार फॉलोअप लेती है। कुछ प्रॉब्लम हो तो हम उनको भी शेयर कर सकते हो। तो बहुत अच्छा डिवाइस है। और ऐसे टिनाइटिस के प्रॉब्लम के लिए ये डिवाइस बहुत बढ़िया काम कर रहा है। थैंक यू।